देखिए भाई झरने में नहाते हुए अरे यार आगे बहुत मजा आएगा यार यहाँ पे तो बहुत अंधेरा है। और ऊपर से कितना अंधेरा जंगल है। भाई मुझे तो डर लग रहा है, जुमानजी जैसी वाइब आ रही है। ओए आगे तो गुफा चला जाओ और भी अंदर चलते हैं। ये तो दो पहाड़ों के बीच में गुफा है। अरे यार डर लग रहा है ना ओए यहाँ फंस तो नहीं जाएंगे? यार पानी बहुत गहरा होता जा रहा है। हाँ, मेरे पैरों में पत्थर भी चुभ रहे हैं। ओए चल हम ना फाइनल पॉइंट पे पहुंच गए जल्दी यार। अच्छा ये फाइनल पॉइंट है, यहाँ पे तो बहुत अच्छा व्यू है। हाँ यहाँ से पानी खड़ा है और सर आगे जा रहा है। अच्छा यहाँ से पानी आ रहा है। ओए पानी बहुत तेज आ रहा है, चल तेज पानी है भाई। अरे हाँ बहुत तेज आ रहा है, भाग चल भाई तुझे मैगी की पड़ी है, मुझे लग रहा है यहाँ पैरों में कुछ नहीं, मैं तो ओ भाई